अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज के वीडियो में आपको वेलकम करते हैं। तो आज हम लेके आए हैं आपके लिए हायर का 538 आईओटी मॉडल। ये स्मार्ट में है, आप इसे अपने मोबाइल से कनेक्ट करके इसकी तमाम फीचर्स को आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये वाला मॉडल आप देखेंगे तो इसको ये वाला ट्विन इन्वर्टर है और इसमें एएसपी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल रेफ में भी और फ्रीज़र में भी किया गया है और दो लाइट्स दी गई हैं और ये फ्रेशनेस बॉक्स भी साथ है और इसके अंदर टर्बो फैन भी दिया हुआ है और ये अच्छे पॉकेट्स बनाए गए हैं और बिग कैपेसिटी का फ्रिज है। इसमें आप सामान रखते जाएं रखते जाएं रखते जाएं। तो इसे ट्विन इन्वर्टर भी इसलिए कहा जाता है कि इसका कंप्रेसर और ये टर्बो फैन भी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी पे है। तो इसका इस्तेमाल जो है, इसका थर्मोस्टेट का जो सेटिंग है वो यहीं बाहर से ही है। आप यहाँ से इसे 3 सेकंड के लिए हाथ रखेंगे तो आप जो भी अपना फीचर इस पे अप्लाई करना चाहेंगे तो वो आप सुपर कूल पे लगाना चाहें, सुपर फ्रीज पे लगाना चाहें या ऑटो मोड पे लगाना चाहें या अपनी तरफ से उसकी थर्मोस्टेट में कोई सेटिंग करना चाहें। तो इसमें सिर्फ सेटिंग का ये एक फ़र्क आता है कि हमारे नॉर्मल फ्रिज के अंदर 1 से 7 नंबर जो होता है वो हाईएस्ट होता है। तो इसमें 7 से 1 नंबर वो फास्ट कूलिंग में आता है। तो इसमें आप वाईफाई भी कनेक्ट कर सकते हैं अपने मोबाइल ऐप से। इसे क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे और आपके मोबाइल में एक फाइल खुलेगी, आप उसमें आ जाएंगे। तो इसमें अपना नाम, अपना जीमेल, अपना फ़ोन नंबर, पासवर्ड वगैरह लगाएंगे, फ्रिज का लगाएंगे कि जनाब कौन सा मॉडल है और उसके साथ इसे वाईफाई के साथ कनेक्ट करेंगे तो आपकी सारी एप्लीकेशन इसी में आती जाएंगी। इसमें तमाम फूड प्रोसेस का भी, इसमें मैनेजमेंट का भी सिस्टम आ जाएगा। आपने एक्सपायरी डेटें डाल दी हैं, आपने तमाम चीज़ें रखी हैं तो आपको इसकी ग्रोसरी की शॉपिंग के लिए भी आसानी रहेगी। वहीं से मोबाइल से बैठ के आप देख सकते हैं कि आपके फ्रिज के अंदर क्या क्या मौजूद है और क्या क्या परचेज़ करना है। तो ये ज़बरदस्त, और इसे सोलर सिस्टम पे भी आप इसे चला सकते हैं और ग्रिड पे भी, यूपीएस पे भी ये चल जाता है। और इसमें एएसपी टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया गया है, एचसीएस टेक्नोलॉजी का भी इसी में इस्तेमाल है। 10 साल इसकी कंप्रेसर वारंटी है और 4 साल पीसीबी, 3 साल पीसीबी किट की वारंटी के साथ है। ये ज़बरदस्त मॉडल है और बड़ी फैमिली के लिए इसमें सामान लाते जाएं और रखते जाएं। और 2 कलर्स में दस्तयाब है। ज़बरदस्त, हायर इंस्पायर्ड लिविंग।